Hello, my dear students. So let us start the first experiment of class 12 physics. That is, the aim of this experiment is to determine the resistivity of two or three wires by plotting a graph of potential difference versus current. So these are the apparatus. This is the milliammeter. So an ammeter is a device which is used to measure the electric current in a circuit. In an ammeter, there are two terminals are there. Here, the red one, this is the positive terminal, which is to be connected to the positive terminal of the battery. The black one is the negative terminal. तो ammeter के अंदर में दो terminals होगा, एक तो positive terminal, red color, और negative terminal, black color. Then, let us find out the range of the ammeter. It starts from 0 and finish at 500. So the range of ammeter is 0 to 500 milliampere. First, let us find out the least count. How to find out the least count? In from 0 to 100, 0 से लेकर 100 तक देखो कितना divisions है? 10 divisions होगा देखो. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. तो 10 division का कितना का बराबर है? 100 milliampere. First, we have to find out the for one division. तो एक division का कितना होगा? उसको क्या कहते हैं? Least count. Least count का मतलब क्या है? The minimum value of one Mann-Scale division is called least count. तो अभी देखो यहाँ से 100 divide by कितना division से? 10. तो 100 divide by 10 means 10 milliampere. 10 milliampere is the least count of milliammeter. समझ आ गए? Similarly, let's come to the next is voltmeter. A voltmeter is a device which is used to measure potential difference across the ends of two terminals. आप देखो voltmeter क्या है potential difference नापने के लिए. Again it is in millivolt. M stands for millivolt. इसका भी range देखो 0 से लेकर कहाँ तक 500 millivolt तक. Similarly we can find out the least count of millivolt. 0 से लेकर 100 तक कितना divisions है देखो 10 divisions. तो again 100 divided by 10 again 1 division का कितना आ गई 10 millivolt. तो 10 millivolt is the least count of this voltmeter. Here also it has two terminals, the red one for positive terminal, the black one for negative terminal. Fine. तो voltmeter आ गई और एक ammeter. Now let's come to the rheostat. See the rheostat. तो रियोस्टेट के अंदर में क्या होगा यहाँ पे भी थ्री टर्मिनल्स आ रहे हैं, एक तो दिस वांट और एक यहाँ भी है और यहाँ पे भी है. ठीक है, थ्री टर्मिनल्स आ रहे हैं बट दिस टू लोअर पॉइंट्स आर एट द सेम पॉइंट, दोनों एक पॉइंट में है. तो दोनों कभी एक साथ नहीं जोड़ना, एक नीचे जोड़ो और मे भी ऊपर. देन मीन्स यू कैन कनेक्ट एट लोअर वन और आदर द अपर वन. फाइन, देन दिस रियोस्टेट कैन बी मूव आइदर दिस डायरेक्शन और आइदर दिस डायरेक्शन, इस तरफ से मूव कर सकते हैं. तो रियोस्टेट क्या चीज है? रियोस्टेट इज ए डिवाइस विच इज यूज टू चेंज द वैल्यू ऑफ करेंट. करेंट को चेंज कर सकते हैं. यहाँ पे सोलिनोइड है, इसके अंदर में वायर्स बहुत वाउंड कर रखे हैं, उसको नंबर ऑफ टर्न्स को चेंज करने से क्या होगा, रेजिस्टेंस चेंज होने से क्या होगा, करेंट को चेंज कर सकते हैं. रियोस्टेट आ गई. फिर नेक्स्ट दिस इज द प्लग की. ठीक है, वाई वी कॉल प्लग, बिकॉज वी कैन रिमूव, we can remove this key. तो key निकालने के बाद दोनों के terminals पे क्या हो गए, gap आ गए. Then इसके भी दो terminals है, एक this one and this one. You can connect either from any point. This is the plug key. Then the next is cell. See, this is the dry cell. Dry cell, the value of one cell for this is 1.5 volt. ठीक है, तो we are using three cells. 1, 2, 3. तो थ्री सेल्स, 1.5 प्लस 1.5 3 3 3 प्लस 1.5 4.5 वोल्ट इज यूज. तो दिस इज द पॉजिटिव टर्मिनल एंड दिस इज द नेगेटिव टर्मिनल. इन दिस एक्सपेरिमेंट वी यूज डिफरेंट टू वायर्स. दो वायर्स हमने अलग अलग इस्तेमाल किया. दिस वायर इज फॉर इज मेड अप ऑफ कॉन्स्टेंटेन. द कॉन्स्टेंटेन इज एन एलॉय. तो वी विल डिस्कस इन डिटेल लेटर ऑन एलॉय क्या क्या चीज है. दिस इज द कॉन्स्टेंटेन वायर, दोनों अलग अलग चीज है, डायमीटर में भी डिफरेंस आएगा. ठीक है,
दिस इज द कॉन्सटेंटेड वायर. तो दोनों को वायर का हमने रेजिस्टेंस नापने हैं. देन विद द हेल्प ऑफ दिस स्क्रू गेज, इस स्क्रू गेज के थ्रू से हमने क्या नाप मेजर कर सकते हैं, वी कैन मेजर द डायमीटर ऑफ द वायर बाय यूजिंग दिस स्क्रू गेज. तो टाइम टू टाइम अभी एक्सप्लेन करेगा, दिस इज द स्क्रू गेज. ठीक है, देन आफ्टर एक्सप्लेनिंग ऑल द अपैरेटस हियर, थ्री सेल्स we have already used, three cells, one plug key, one ammeter, one voltmeter, one rheostat, connecting wires, these are the connecting wires, okay, and screw gauge, okay. The circuit is already given here. There are three cells are there. You can imagine that one, yeah, this is the negative terminal, this is the positive. So one, two, three cells are using. From this positive terminal, then you have to connect to the positive terminal of ammeter. I will show the connected points. Okay, then this is the resistance which is to be find out. Millivolt, voltmeter is always connected in parallel. This is the rheostat and this is the key. Okay, then theoretical part, you know that according to Ohm's law, V equal to IR and R equal to V upon I. From this measurement, after taking the reading of this current and volt, this we can find out the resistance of the particular wire. Then after finding the resistance, then we know that R equal to rho L upon A, where rho is the resistivity of the material, and rho equal to R A upon L, then rho is equal to R A. How will you find the area of cross section of the wire with the help of screw gauge? Area is pi R square or otherwise pi D square by 4L. So by using this formula, we can find out the resistivity of two wires, of two different wires. Observation, as I have already told you that observation देखो range of emitter कहाँ से है, शुरुआत क्या 0 से लेकर 500 milliampere तक, range of voltmeter 0 से लेकर 500 millivolt, least count of emitter 100 divided by 10, because हमने एक 10 division कर लिया, तो इसका तो 10 milliampere least count of voltmeter 100 divided by 10 equal to 10 millivolt. Length of the constant wire, that is length of the wire L1 equal to 30 centimeter. Manganese bhi dekhega. Now let's see how will you. This is the wire. This scale is of 30 centimeter. So wire ye 30 centimeter ka hai. To yahan tak aage 30 centimeter with the help of this cutter, then you have to cut. Now we have already cut 30 centimeter. Okay, for concentrate also, this for main current also, let's cut this wire also with the help of cutter. This can be the co 30 centimeter. This is a 30 centimeter. Now both the wires has cut. That length is equal to that 30 centimeter. Now, one by one, first measure the diameter of this wire. This is a screw gauge. You know that one, this is the main scale. Ye kya cheez hai? Ye main scale, ye circular scale hai. This is the main scale, this is the circular scale. Fine. So in circular scale, there are 100 divisions are there. So this count is 0.01. Okay, we have already studied in class 11. And this is the main scale. 0, 1, 2, 3 mm. These are marked in mm. Okay. Then once you touch these two studs, aap ye dono studs ko ek baar touch karne ke baad ek click sound produce karo. Now the coinciding is at 95. So 95 means 100 minus 95 means 5 mm is error is there. Okay, so now let's measure this one, the diameter of the wire. We put the click one sound. Now the coinciding is at 35. Main scale is still zero, coinciding 35.
और y इक्वल टू n मीन्स 35 इंटू 0.01 इज इक्वल टू ये आ जाएगा. देन डायमीटर मीन्स 0.35, दिस आर इन mm. ठीक है, एरर इज 0.5 टू 0.3 mm इज द रिक्वायर्ड आंसर. ठीक है, तो यू कैन टेक अनदर वन एट डिफरेंट पॉइंट, इसमें भी चेक कर सकता है. सॉलिड वायर है, सेम रहेगा. सेकेंड रीडिंग भी देखो, 0.35 इंटू 0.01 देन 0.35 0.3, तो 0.3 mm इज द डायमीटर ऑफ द वायर. दिस इज फॉर कॉन्स्टेंट एंड. नाउ लेट्स मेजर फॉर मेनगन एंड. This one is little bit thicker. That is 45 is the coinciding. So main scale is 0, 45. This one is 45 into 0.01. Then 0.45 mm. That is 0.4. Because we have to minus the 0.3 mm. Next, let's take इन डिफरेंट पोजिशन, हम अलग अलग जगह पे मेजर करके देख लेते. जीरो 45 इंटू 0.01 देन 0.45 और इसका वैल्यू आगे 0.4. सो लेट्स मेक द सर्किट कनेक्शंस. सर्किट कनेक्शंस अभी हम कंप्लीट कैसे करेंगे देखो. ये कॉपर वायर है, कॉपर वायर को आप उसको सीधा करोगे. सीधा करने के बाद इसको सैंड पेपर से सफाई करना है. सैंड पेपर से सफाई करने के बाद जस्ट एक इसको बैंड करोगे, ज़्यादा नहीं बैंड नहीं करना. ठीक है, और सारे कनेक्शन कहाँ से शुरू करोगे, बैटरी की पॉजिटिव टर्मिनल से. आपने बैटरी की पॉजिटिव टर्मिनल आगे उसको टाइट किया, लूज नहीं करना. ठीक है, देखो बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल, बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल कहाँ पे कनेक्ट करेगा, यहाँ पे मिली एमीटर की पॉजिटिव टर्मिनल में. तो मिली एमीटर की पॉजिटिव टर्मिनल में हमने उसको कनेक्ट किया. मिली एमीटर का पॉजिटिव, देन मिली एमीटर का जो नेगेटिव टर्मिनल्स है वह लिया. देन मिली एमीटर का नेगेटिव कहाँ पे कनेक्ट करेगा, यहाँ पे वोल्टमीटर और रेजिस्टेंस के साथ. तो यहाँ पे थ्री पॉइंट्स है. तो हमने ये दोनों वायर एक बार एक साथ ट्विस्ट कर लिया. ट्विस्ट करने के बाद ये देखो, मिली वोल्ट. नाउ वन टर्मिनल इज लेफ्ट बिकॉज दिस इज अ अनोन वायर. इसके साथ पैरेलल जोड़ने के लिए एक वायर के साथ ऐसे ट्विस्ट करोगे. ट्विस्ट करने के बाद ये वाला जो नेगेटिव टर्मिनल ऑफ वन मीटर में जोड़ोगे एक साथ, जोड़ दिया. नाउ सी दिस पॉइंट, इस पॉइंट में कितना टर्मिनल्स है, कितना पॉइंट्स है, एक दो तीन. देखो वन टू थ्री, थ्री पॉइंट्स. इसके वन मीटर के सामने क्या कनेक्ट किया हमने, अननोन रेजिस्टेंस. ये अननोन रेजिस्टेंस, इसमें भी कितना पॉइंट्स है, तीन. वन टू थ्री, देखो वन टू थ्री. तो ये पॉइंट कहाँ पे कनेक्ट करेगा, देन रियोस्टेट की किसी भी पॉइंट. ये रियोस्टेट का मैं इसको नीचे की पॉइंट में कनेक्शन किया. फिर नेक्स्ट वायर हम कहाँ से कनेक्ट करेगा, रियोस्टेट का दूसरा पॉइंट ऊपर से कनेक्ट करेंगे, फ्रॉम दिस अपर साइड. फिर उसके बाद कहाँ जाएगा, दैट प्लग की, प्लग की का कोई से भी एक पॉइंट, फ्रॉम दिस पॉइंट. इसमें कनेक्शन किया. ठीक है, यहाँ से देखो, यहाँ से कनेक्ट करके आया रियोस्टेट का दूसरा पॉइंट प्लग की. प्लग की का दूसरा पॉइंट कहाँ कनेक्ट करेगा, बैटरी की नेगेटिव, बैटरी के नेगेटिव में.
तो अभी ये इसको कनेक्ट किया, कनेक्ट करने के बाद फिर बैटरी की नेगेटिव टर्मिनल्स में कनेक्ट किया। नाउ द सर्किट इज कंप्लीटेड, ऑल कनेक्शन शुड बी वेरी टाइट, और आपको ध्यान रखना है धागा के साथ कभी इसके साथ ट्विस्ट नहीं करना, बिकॉज थ्रेड इज एन इंसुलेटर तो कंडक्शन नहीं होगा। द सर्किट इज कंप्लीटेड। ओके, लेट्स स्टार्ट टेकिंग द रीडिंग ऑफ दिस एक्सपेरिमेंट। तो सबसे पहले आपको रियोस्टेट को आपको चेक करना मैक्सिमम किस तरफ है, ये इधर मैक्सिमम पॉइंट है और इधर मिनिमम पॉइंट, तो मिनिमम से आप शुरू करके रियोस्टेट। तो सबसे पहले आपको वोल्टमीटर को रीडिंग फिक्स करना है, करेस्पॉन्डिंगली आपको एमीटर रीडिंग नोट करना है। फर्स्ट वोल्टमीटर का रीडिंग हमने फिक्स किया 100, सी हियर। तो वोल्टमीटर का रीडिंग कहाँ पे शो किया, द पॉइंटर इज एट 100 मिलीवोल्ट। करेस्पॉन्डिंगली आप एमीटर में चेक करो, एमीटर में कहाँ पे डिवीजन में दिखाई दिया, 1, 2, 3, 4 में कौन सा है क्या। नाउ सी द रीडिंग हियर 100 मिलीवोल्ट, एमीटर रीडिंग कहाँ पे कौन सा है क्या, 4 × 10 दैट इज 40 mA। एमीटर रीडिंग आ गई, वोल्टमीटर रीडिंग आ गई, देन 100 / 40 दैट इज 2.5 ohms इज द रेजिस्टेंस ऑफ द गिवन वायर। अगेन लेट अस टेक द सेकेंड रीडिंग, सेकेंड रीडिंग को आपको अभी फिक्स करोगे 200 से ज़्यादा हो गए, 200 आ गए। तो 200 लेने के बाद यहाँ पे पॉइंटर कहाँ पे टच किया मिली एम्पियर, 8.5678। यहाँ देखो वोल्टमीटर रीडिंग 200 × 8 × 10 मल्टीप्लाई क्यों किया, बिकॉज एक डिस्काउंट की वैल्यू 10 है, 8 × 10 तो 80 mA। अगेन 200 / 80 2.5 ohms आ गई, रेजिस्टेंस विल रिमेन कॉन्स्टेंट। नाउ लेट्स टेक द थर्ड रीडिंग, थर्ड रीडिंग अभी हमने काफी फिक्स किया 300 पे फिक्स किया, 300 में यहाँ पे कहाँ पे डिवीजन में कौन सा है क्या, यहाँ तक 10 आ गए, 10 के बाद दो डिवीजन यहाँ पे कनेक्ट किया तो 12, तो 300 × 12 × 10 दैट इज 120 mA। तो 300 / 120 अगेन 2.5 ohms। नाउ लेट्स टेक द फोर्थ रीडिंग, फोर्थ रीडिंग 400 वोल्टमीटर, बहुत सेंसिटिव है, 400 में कहाँ पे शो किया, 6 point दैट इज 16 point 10 15 1 दैट इज 16 डिवीजन में कौन सा क्या। तो 400 16 × 10 160 mA, देन 400 / 160 अगेन 2.5 ohms। 500 में नाउ इट इज कौन सा टू 200, तो 500 दैट इज 20 divisions × 10 200, तो 500 / 200 दैट इज 2.5 ohms। द मीन रीडिंग ऑफ दिस कॉन्सेंटेड वायर द रेजिस्टेंस कम्स आउट टू बी 2.5 ohms। ठीक है, देन आफ्टर दैट आर इक्वल टू रो एल अपॉन ए, रो वन इक्वल टू आर वन ए वन बाय एल वन, रो वन इक्वल टू आर वन पाई डी स्क्वायर बाय 4n। सब्स्टिट्यूट वैल्यूज, आर वन के वैल्यू क्या सब्स्टिट्यूट करके 2.5, पाई के वैल्यू 3.14, डायमीटर अभी हमने पहले निकाल चुके हैं 0.3 × 10⁻³ होल स्क्वायर, डिवाइड बाई 4L, लेंथ ऑफ द वायर 30 cm, कन्वर्ट इंटू मीटर 30, दिस वन 30 × 10⁻², देन आफ्टर सॉल्विंग दिस वैल्यूज 58.8 × 10⁻⁸ ohm इज द रेजिस्टिविटी ऑफ द कॉन्सेंटेंट वायर। फर्स्ट लेट अस फाइंड आउट द लीस्ट काउंट ऑफ दिस ग्राफ। हियर देखो, यहाँ पे देखो 20 डिविजन है, यहाँ पे 0, 10, 20 डिविजन इज इक्वल टू 50, तो 50 divided by 20 2.5 मीन्स एक एक डिजिट कितना का, एक एक लाइन एक एक कॉलम 2.5 को बराबर है। अगेन तो यहाँ पे लेस काउंट क्या है, लेस काउंट इज 2.5 सी ऑन अलोंग y-axis में भी चेक करो, 100 / 20 5, तो यहां तो क्या हो गई, लेस काउंट इज 5,
टू फाइव चेक करना सबसे पहले, ठीक है। इसके बाद आप रीडिंग लेने शुरू कर दें। वोल्ट मीटर का रीडिंग कहां पे है? 100। वोल्ट मीटर का रीडिंग 100। एमीटर रीडिंग 40। 100 40 मीन्स देखो 40 के पॉइंट यहां आ गए, यहां से इधर इंटरसेक्ट करो, ये पॉइंट आ गए, दिस इज द पॉइंट फॉर 40। आप कैसे निकालोगे ग्राफ में? देखो 40 से 40 डिवाइडेड बाय 2.5 डिस्काउंट से करो तो मींस आपको 16 डिजिट जाने, तो 16 डिजिट देखो 1 2 3 4 5, यहां तक क्या है 10, यहां तक कितना आ गए 15, 15 से एक डिजिट लो 16, तो 16 में यहां पे इंटरसेक्ट किया, 100 और 16 आ गए, बहुत इजी, ठीक है। सो लेट्स डू फास्ट, देन 200 में कितना आ गए 80, 200 में 80 इज पॉइंट हियर, देन 300 में 160 और 120, देन 400 में 160, 500 में 200। तो आफ्टर कंप्लीटिंग दिस ग्राफ देन लेट्स ड्रॉ द ग्राफ, ये पॉइंट्स को टच करो, टच करने के बाद क्या होगा, एक स्ट्रेट लाइन आगे। नाउ यू फाइंड ए स्ट्रेट लाइन दैट इज इट ऑब्वियस ओम्स लॉ, ओम्स लॉ को शो किया मींस पासिंग थ्रू ओरिजिन और इसके बाद एक स्ट्रेट लाइन आगे, ठीक है। नाउ उस पॉइंट में आप कोई भी दो पॉइंट्स ले लो, यू कैन टेक एनी टू पॉइंट्स, उससे भी स्लोप निकालोगे। लेट अस टेक दिस पॉइंट्स, एग्जैक्ट पॉइंट्स में आगे एक ये ले लो और ये। नाउ लेट्स फाइंड आउट दिस स्लोप, सी ए बी सी, ए बी सी इज द स्लोप, ठीक है। तो स्लोप इज इक्वल टू दैट इज बी टेन थीटा, टेन थीटा मीन्स बी सी अपॉन ए बी, स्लोप विल गिव द रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस बी सी, बी पॉइंट देखो 500 माइनस दिस इज 250, then what are the points, 200 minus 100, so again r is equal to 250 divided by 100, now the r become as 2.5, so this shows that abhi humne graph se bhi jo answer nikala 2.5 ohms aur practically yahan pe bhi nikala answer dono matching honge, your experiment is absolutely correct, ठीक है। तो आप इधर से स्केल लिखो, स्केल अलोंग एक्स एक्सिस दिस वन एंड वाई एक्सिस, ठीक है। तो यू कैन राइट हियर अलोंग एक्स एक्सिस, अलोंग एक्स एक्सिस में क्या होगा दैट इज 20 डिवीजन इज इक्वल टू दैट 50 मिली एम्पियर, अलोंग वाई एक्सिस 20 डिवीजन इज इक्वल टू 100 millivolt. Okay, now let's start the reading of the second wire. This wire is of Eureka. So Eureka is also an alloy. ये वाला जो golden color का wire है, ये Eureka है. Eureka का है. ठीक है, पहले वाला किसका था? Concentrate. तो उसका reading ले लेते हैं. Now, from the lowest point to the highest point. तो इसका resistance बहुत कम होता है. So now, the lowest point is this side. अभी हमने इसको कहाँ पे रखा? 2 पॉइंट पे, 2 मीन्स दिस वन, ठीक है, 2 दिस में, तो 2 इज 20 मिली वोल्ट, तो एमीटर रीडिंग इज वेरी क्लोज टू इक्वल टू 100 मिली एम्पियर, तो 100 इधर आ गए। सेम केस शॉर्ट कर ले, तो लेट इज लिटिल बिट जंप, 20 पे 100 आ गई, 40 पे 200, 60 पे 300, 80 पे 400, 100 पे 500, द R वैल्यू रिमेंस फिक्स इट इज 0.2, तो R 2 इक्वल 0.2 ओम्स आ गए, ठीक है। देन लेट्स ड्रॉ द ग्राफ ऑफ दिस यूरेका पॉइंट, ठीक है। यूरेका का अभी हमने बनाया, यूरेका का अलोंग एक्स एक्सिस में
और अलोंग वाई एक्सिस अलोंग एक्सिस, एक्सिस में क्या लिया करंट, करंट का रीडिंग लिया 100, 200, 300, 400, 500, क्यों, बिकॉज करंट का रीडिंग कितना ज़्यादा है, करंट का रीडिंग, ठीक है, देन वोल्टमीटर रीडिंग 20, 40, 60, 80, 100 लिया, फाइन, देन उसके बाद उसको एक्सिस को 20 पे 100, 40 पे 200, 60 पे 300, 80 पे 400, 100 पे 500, देन कनेक्ट दिस पॉइंट्स, तो आफ्टर कनेक्टिंग दिस पॉइंट्स वी गेट ए स्ट्रेट लाइन, स्ट्रेट लाइन से आपने दो पॉइंट्स ले लो, एनी टू पॉइंट्स, ए बी सी, हमने ए सी दो पॉइंट दिया, स्लोप निकाल दिया, स्लोप निकालने के बाद रेजिस्टेंस क्या आ गई 0.2 ओम्स, ठीक है, फ्रॉम दिस ग्राफ ऑल्सो वी गेट 2.2 ओम्स, तो आपको एक ही ग्राफ यूज करना, तो इस साइड में हमने कौन सा यूज किया, कॉन्सेंट्रेट का, और इस साइड में यूरिया का, तो व्हेन यू पेस्ट यू कैन पेस्ट लाइक दिस, आपके ग्राफ के बीच में प्रैक्टिकल फाइल में ना ऐसे बीच पे पेस्ट करोगे, देन आफ्टर कैलकुलेटिंग आर टू, देन आर टू कम्स आउट टू बी रो टू 8.3 इन 10 पावर माइनस 8 ओम मीटर आ गए, ठीक है, और कॉन्सेंट्रेट का कितना है 58.8 इन 10 पावर माइनस 8 ओम मीटर, तो नाउ द प्रैक्टिकल दैट इज द एक्सपेरिमेंट इज कंप्लीटेड.